बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ जो मेरी बकरियों के जो लाल बाल हो गए थे ना, अभी थोड़े से देखो, थोड़े से काले काले होना शुरू हो गए। देखो ये बकरी का भी सबसे ज्यादा ये इसके लाल हो गए थे, लेकिन अब ये थोड़ा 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 कलर इसका चेंज होने लगा है। देखो ये धूप की वजह से समझ में नहीं आ रहा शायद। देखो इसका भी है ना, बहुत सारे लाल थे और बड़े बड़े बाल हो गए थे। देखो ये बकरी, ठीक है, ये थोड़ा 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 चेंजेस होने लगा है अभी देखो आप, इसकी पीठ के ऊपर जो बाल है, ये जो लाइनिंग, ये वाला लाइनिंग देखो, ये ब्लैक होने लगा है। ये जो लाइनिंग थोड़ा थोड़ा ब्लैक होने लगा। देखो अभी और भी बताता हूँ, इसके तो पहले से कम है। ये जो बोकुड़ है मेरा बड़े वाला, देखो ये जो है 3 महीने की जो गाभन है, ये बकरी जो, इसका भी देखो कितना चेंज दिख रहा है। देखो बोकुड़ जो है मेरा पूरे तरीके से अभी कुछ दिन के बाद काला हो जाएगा। जैसे उसके मुंडी के पास से काला है, सेम पीठ पे लाल लाल कलर वाले थे। ये तो सबसे डेंजर थी। इसके ऊपर क्या बोलते उसको, कीड़े हो गए थे, जू बोलते ना, वाइट वाइट वाइट। देखो ये कैसा काला दिख रहा है अभी, इसका जो मुंडी तक काला है, ये भी थोड़ा सा लाल और काले बाल दिख रहे हैं। इंशाल्लाह ये भी कुछ दिनों में जल्द से जल्द ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम।